हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम जिसकी वजह से इसमें चेक लाइट नहीं आ रही है, हमारा ECM जो है एक्टिवेट नहीं हो पा रहा है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं फ्यूज़ बॉक्स के पास आ गया और फ्यूज़ बॉक्स का कवर जो है उतार दिया। इसमें मैं आपको बता दूँ एक नॉर्मल इलेक्ट्रीशियन या मैकेनिक क्या करता है कि अगर जो कोई भी प्रॉब्लम होती है गाड़ी में, पहले वो फ्यूज़ चेक करता है। फ्यूज़ चेक करने पे अगर जो फ्यूज़ ख़राब मिला तो फिर ठीक है, अगर जो फ्यूज़ नहीं मिलता तो फिर वो बाद में कन्फ्यूज़ हो जाता है कि अभी मेरे को क्या करना है उसको मालूम नहीं पड़ता। मैं आपको एक ये तरीका बताता हूँ जो मैं इस्तेमाल करता हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है अगर कोई भी सिस्टम काम नहीं कर रहा है, जैसा